हेलो दोस्तों, नमस्कार। आशा करते हैं कि आप लोग भी अच्छे से होंगे। आज का मेरा वीडियो देखिए, ये है वेंटिलेशन फ़ैन है। इसमें देखिए आवाज़ हो रहा है। पार्टी बोलता है कि चलते चलते और भी ज़्यादा आवाज़ करता है दोस्तों। तो देखिए आप लोग भी समझिए। ये देखिए शाफ्ट है और यहाँ पर बूस है। ये देखिए ये पूरा ढक है। देखिए दोस्तों, खा गया है, ये घिस चुका है शाफ्ट और बूस। तो कैसे बदलना है तो वीडियो में बने रहिए और ध्यान लगा कर देखिए कैसे क्या कर। स्किप कीजिएगा तो समझ में नहीं आएगा, इसलिए वीडियो में बने रहिए दोस्तों। ये देख लीजिए, मेरा आगे का पोर्शन यही है। ये देखिए पूरा घिस चुका है, देख लीजिए। ये मेरा शाफ्ट जो है पूरा घिस चुका, और ये देखिए आगे का बूस है, ये भी देखिए पूरा बुरी तरह से घिस चुका है, देख लीजिए। ये देखिए पूरा ढक है, ये देखिए पूरा बुरी तरह से घिस चुका है ये, इसलिए शाफ्ट बूस नया लगाएंगे इसको। देखिए इसको रिपीट निकालना है। देखिए इस कांटी और बूस के सहारा से देखिए निकालेंगे। इसका सामने देखिए, ये बूस के सामने देखिए रखेंगे, तो ऐसे रखेंगे। इसको रखना है, इस तरह रखना है और इस पर कांटी लगा के ऐसे मारना है। तो देखिए निकल चुका। देखिए इसी तरह से बारी बारी निकालना है। देखिए सब इसी तरह निकाल लेना है। ये देखिए लास्ट रिपीट रह गया मेरा इसमें का। ये देखिए ये भी निकल चुका है, देख लीजिए दोस्तों। देखिए इसका गद्दी भी चेंज कर देना है और बूस तो चेंज करना ही है, देख लीजिए। इस सबों को जरा बैठा लेना है, इस रिपीट को जहाँ रिपीट होगा। देखिए इसमें एक तो रुई डाल देंगे नया। और देखिए ये नया देखिए मेरा बूस है, बढ़िया वाला बूस है, इसको भी लगा देंगे। अब जो इसको जो है गद्दी को हम मोबिल से पूरा बढ़िया से भिगो देंगे। अब देखिए इसका ऊपर से ये बूस को स्टैंड करके रखेगा, चाप कर रखेगा। अब देखिए ये हॉल और इसका एक ऊपर का हॉल दोनों मिला देना, तो आपको ऑटोमेटिक सेंटर देखिए मिल जाएगा। ये हॉल और वो हॉल, ये देखिए आमने सामने रख दिए। अब देखिएगा हम लोग अब इसमें नट बोल्टू से पहले कसेंगे। ये देखिए इसमें देखिए एक तो नट डाल दिए। अब इसको हम लोग कसेंगे, क्योंकि सिंगल आदमी है तो सिंगल रिपीट कैसे मारना है वो तरीका देख लीजिए। ये देखिए नट चढ़ा दिए एक साइड से, और बूस को भी देखना है मेरा सही डायरेक्शन में होना चाहिए। अब देखिए फिर एक ठो नट लेंगे, इसका मुंह थोड़ा फैलाना होगा। देखिए दोस्तों, ये देखिए इसका मुंह हम फैला चुके हैं। अब देखिए इसमें बोल्ट लगा देंगे। 2 ठो खाली जगह बचेगा, उसमें सबसे पहले रिपीट मार लेंगे, उसका बाद ये भी दोनों खोलकर रिपीट मार लेंगे दोस्तों। ये देखिए टाइट कर लिए हैं और इसको भी टाइट कर लेंगे। ये देखिए सट गया मेरा। अब इसमें रिपीट पहले 2 ठो को मार लेना है। तो देखिए हम लोग सिंगल आदमी, देखिए कैसे मारना है। देखिए रिपीट हम लोग डाल दिए हैं और रिपीट को ऐसे पकड़ लेना है, बस इस पर रख देना लोहा पर, और थोड़ा सा इसको हल्का सा पैर से, अकेले हैं तो सहारा दे देना है। अब देखिए कैसे मारते हैं। देखिए रिपीट कितना सुंदर से मारा गया है। अब एक रिपीट इस साइड मार लेंगे। ये देखिए इसका भी हॉल थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा।
ये देखिए आ गया। अब फिर उसी तरह इसको पकड़ के यहाँ रख देना है और पैर की सहायता से थोड़ा सा सपोर्ट ले लेना है। ये देखिए ये भी हो चुका है। अभी इस दोनों नट बोल्टों को देखिए खोल लेना है। ये देखिए दोनों खोल चुके हैं। अब उसी तरह से देखिए फिर ऐसे पकड़ लेना रिपीट को और यहाँ रख देना है। और ये देखिए थोड़ा सा पाँव और हाथ की मदद से इस पर रखना है और ठोक देना है। ये देखिए हो गया। फिर अगला रिपीट उठाना है, फिर देखिए इसमें डाल देना है। अब वही रिपीट के इस हाथ से पकड़ के और यहाँ सपोर्ट कर देना है। अब देखिए फिर हाथ और पाँव की मदद से देख लीजिए रिपीट। देखिए मेरा चारों मरा चुका है। इधर से भी देख लीजिए। ये देखिए ये शाफ्ट निकालने से पहले हम लोग पीछे का भाग माप लेंगे। ये देखिए 3 सेंटीमीटर है। ये 3 सेंटीमीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो उतने पर हम लोग का फिर नया वाला शाफ्ट को रखना है। अब देखिए शाफ्ट निकालना, देखिए इस पर हल्का हल्का ठोकेंगे। देखिए बाहर आ रहा, देख लीजिए दोस्तों। ये देखिए बाहर आ चुका है। अब देखिए हम लोग नया वाला इसमें लगाएंगे। तो देखिए अब नहीं जाएगा, तो अब इसको पर हम लोग काट पर रखना है। ये देख लीजिए ये काट हो गया और इसे ठोकना है। अब और नहीं जाएगा तो देखिए इस पाइप की सहायता से ये देखिए अब इसको हैमरिंग करना है। ये देखिए जा रहा है दोस्तों। अब फिर हम लोग स्केल की सहायता से नाप लेना है कि ज़्यादा, ये देखिए ज़्यादा ठुका गया दोस्तों, क्योंकि हम लोग 3 सेंटीमीटर बोले थे। तो देखिए 3 सेंटीमीटर से बहुत माने बहुत कम है और 2 सेंटीमीटर 2.5 सेंटीमीटर है। इसको थोड़ा सा और बढ़ाना है। अब देखिए ये हो गया दोस्तों। 3 सेंटीमीटर से थोड़ा सा ज़्यादा करना है। ये देखिए लगभग एकदम पूरा परफेक्ट है ये। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हम पीछे वाला बैक कवर लगा लेंगे, क्योंकि ये लीड सारा उसी में निकलेगा। किसी एक जगह देखकर आप लोग निकाल लीजिए लीड को। ये देखिए खूब आराम से, क्योंकि कॉइल मेरा ख़राब ना हो गए, नहीं तो फिर मेहनत दोबारा लग जाएगा दोस्तों। अब देखिए वो लाल तार बच गया है। ये देखिए कहाँ है, देखिए आ गया। इसको खूब आराम से देखते हुए कि कहाँ तक मेरा आ सकता है वायर। ये देखिए मेरा परफेक्ट हो गया। और होल टू होल मिला लेना है, चारों होल को। ये देख लीजिए हम लोग मिला चुके हैं। अब इसको पलटी मार देना है। इसको पलटी मार कर देखिए इस प्रकार से रख देना है और राउटर को सेट करना है। तो देखिए राउटर पर सबसे पहले मोबिल का धारा लगाएंगे। ये देखिए ये मोबिल है मेरा, जितना डुबो सकते हैं डुबो दीजिए। अब देखिए जो है इस पर भी थोड़ा सा 2-4 बूंद गिरा लेंगे। ऐसे तो पूरा भरपूर एकदम डुबा चुके हैं। अब देखिए इसको आस्ते से जाने दीजिए। तो देखिए चला भी गया है। अब इसका ऊपर का कवर लगाना है, तो इसको भी थोड़ा सा पोंछ लेना है दूल्हा गर्दा को। अब इसमें भी थोड़ा सा ऑयल का प्रयोग करना है। ये देखिए चला गया तेल। और ये भी बार बार बताते हैं दोस्तों, देखिए हॉल देखकर, ये देखिए ऊपर का हॉल है, ये इसमें ऑयल डालने का जगह है। तो इसको भी हम लोग हॉल देखेंगे कहाँ पे है। ये देखिए दोनों को मैच कर देना है, उसके बाद ही इस पर लगाना है दोस्तों। ये देखिए मेरा जा रहा है। ये देखिए हॉल टू हॉल मैच कर दिए हैं। अब देखना है इसमें वाशर लगेगा कि नहीं लगेगा, इस चीज़ को अंदाज़ा करना। अब देखिए कांटी हम लोग
जो स्टिक बोलते हैं सब चढ़ाना है। बोले थे हॉल टू हॉल मैच करके, ये देखिए आ गया बाहर। और सारा ये वाला पीछे की ओर सब चढ़ेगा इसमें, क्योंकि इसमें कवर है, सभी सब ढक जाएगा। अब देखिए इसको बराबर बराबर टाइट करना है। कि मेरा सेंटर भी सही रहे, पूरा फ्री होना चाहिए ये राउटर ठो। अब देखिए इसको फ्री करना है, हल्का हल्का जाम है कहीं, ये देखिए फ्री हो रहा है। चारों बगल उसी तरह से हम लोग को देख लेना है कहाँ एक्चुअल में पूरा बढ़िया से फ्री होगा। देखिए इसको भी लगा देना है, इसमें देखिए 2 ठो नट चढ़ा देना है। ये हो गया मेरा कवर टाइट करने के लिए। देखिए दोस्तों ब्लू वायर मेरा कॉमन है, ये देख लीजिए, ये देखिए बल्ब भी दिखाई देता होगा। ये देखिए ये दोनों लाल और सादा में देखिए और ज़्यादा लो जलेगा। ये मेरा ब्लू वाला कॉमन है। तो देखिए ये मेरा इस मेन लीड का वायर जो है 3 ठो आया है, लेफ़्ट राइट घुमाने के लिए भी आया है। ये उल्टा सीधा दोनों चलेगा। तो ये लीड वाला वायर जो है ये मेरा ब्लैक जो है ये कॉमन में जाएगा। लीड का वायर ये काला वाला कॉमन है और कॉइल का ब्लू वाला कॉमन है। तो कॉमन कॉमन दोनों एक में जोड़ देंगे। ये देखिए ये जुट गया। और ये दोनों मेरा स्विचिंग से आ रहा है, किसी दोनों कंडेंसर में बारी बारी से किसी एक में जोड़ सकते हैं। इसको खाली सही रखना है। ये कॉइल का कॉमन और ये लीड का कॉमन दोनों एक होना चाहिए। तो अब टेप मार देंगे, ये दोनों किसी में जोड़ देना है, किसी में ऐसे जोड़ देना है, चाहे पलट के जोड़ देना है, किसी में जोड़ देना है। तो देखिए मेरा कवर भी लगा देना है। तो देखिए अब जहाँ से खोले थे वहाँ हम लोग चढ़ा लेंगे और सारा नट बोल्ट चढ़ा के टाइट कर देना। देखिए एक वाशर भी लगेगा और एक ये बोल्ट भी लगेगा और रेंच की मदद से फुल टाइट कर देना है। इसको रेंच से पूरा फुल टाइट कर देना है। अब देखिए इसका डायना को भी जो पंखुड़ी है उसको भी लगा लेना है। तो देखिए ये मेरा कंप्लीट हो गया दोस्तों। ये देखिए मेरा ये फुल स्पीड है। ये आवाज़ मिलेगा आपको, हवा का आवाज़ मिलेगा। ये आवाज़ वो वाला नहीं है, सॉफ्ट और बूस्ट का आवाज़ नहीं है, ये हवा का आवाज़ है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, नहीं समझ में आएगा तो कमेंट करना दोस्तों। फिर मिलेंगे अगला वीडियो में दोस्तों। बाय बाय दोस्तों, गुड बाय दोस्तों।